डिस्प्ले टूटी हुई है तो डिस्प्ले ही चेंज करनी है। तो मैं आपको इसकी हालत दिखाता हूँ डिस्प्ले की। ये देखिए कितनी बुरी तरीके से डैमेज हुई है, और ये पटका गया कस्टमर के द्वारा। जब पटका गया है तो डिस्प्ले तो चलिए कोई बात नहीं, चेंज हो जा रही, लेकिन जो मेन प्रॉब्लम इसमें आ रही है, जब मैंने चेक करा तो यहाँ पर ये मोबाइल स्विच ऑन ही नहीं हो रहा है। जब मोबाइल स्विच ऑन ही नहीं हो रहा है तो फॉल्ट इसमें कहीं ना कहीं होगा ही। तो जो फॉल्ट है उसका ही सॉल्यूशन आज यहाँ पर करेंगे। अब यहाँ पर जब मैं शॉप में इसको लेके गया, यानी कि जहाँ से हम टच डिस्प्ले वगैरह ख़रीदते हैं, फ़ोल्डर ख़रीदते हैं, तो वहाँ पर जब फ़ोल्डर हमने लगाया तो